फल लगभग 5,05,000 वर्ग किलोमीटर है, जो दुनिया के सभी वर्षावनों का लगभग आधा हिस्सा है। अमेज़न नदी, जो दुनिया की सबसे बड़ी नदी मानी जाती है, इस जंगल के बीचों बीच बहती है। यह नदी प्रति सेकंड लगभग 2,15,000 से 2,30,000 घन मीटर पानी का निर्वहन करती है, जो इसे विश्व की सबसे बड़ी नदी बनाती है। इस जंगल में 390 अरब से अधिक पेड़ हैं, जो 16,000 से अधिक प्रजातियों के हैं। यहाँ 25 लाख